हेलो फ्रेंड्स, अभी हम सब लॉकडाउन में हैं कोरोना वायरस के चलते हुए। तो लेट अस सी घर में रहने की वजह से क्या प्रॉब्लम्स हो सकती है, कोरोना बढ़ सकता है या नहीं। जब हम घर में रहते हैं तो मोल्ड जो होता है घरों के अंदर, दीवारों में सीलन होती है, अगर नहीं भी होती है तो बाथरूम और टॉयलेट हम ज़्यादा फ्रिक्वेंटली जाते हैं, ज़्यादा फ्लश होता है, ज़्यादा पानी का यूज़ होता है, तो उसकी वजह से घरों में जो ह्यूमिडिटी होती है वो इंक्रीज़ होती है। ह्यूमिडिटी इंक्रीज़ होती है तो उससे जो मोल्ड होता है वो इंक्रीज़ होता है। मोल्ड एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है जिससे कि हमारा कफ और ज़्यादा बढ़ता है, और मोल्ड जो होता है वो ह्यूमिड एनवायरनमेंट में ही ज़्यादा ग्रो करता है। क्लोज्ड होम्स जो होते हैं उसमें ये ज़्यादा बढ़ता है। तो आज की डेट में तो पार्क में जाना आना भी बंद है लोगों का, तो सारा दिन घर ही रहते हैं, तो मोल्ड के इंक्रीज़ करने के जो चांसेस है वो ऑलमोस्ट 10 टाइम्स हो जाते हैं। फिर हम जो ब्रीदिंग करते हैं, वेपर्स लेते हैं, उसकी वजह से भी इंक्रीज़ होता है। तो आज की डेट में 90% 80% जो पॉपुलेशन है वो तो छोटे घरों में ही रहती है, 1-2 कमरे के घरों में। एक कमरे के घर में अगर 4 लोग एक ही कमरे में बैठेंगे तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मोल्ड कितना इंक्रीज़ होगा। सो ये ओवर क्राउडिंग की वजह से भी मोल्ड इंक्रीज़ होगा। और आजकल तो लोग घर में इतना डरे सहमे बैठे हैं कि बाहर झाँक के भी नहीं देखते, तो यू कैन जस्ट थिंक ऑफ कि उससे और ये जो मोल्ड होता है ये परसिस्टेंट कफ पैदा करता है, जाता नहीं है आराम से कफ। फिर उसके अलावा जो ऑफिसेज हैं वो सारे ऑफिसेज बंद हो गए हैं, और बंद एनवायरनमेंट्स के अंदर मोल्ड बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। सो जैसे ही ऑफिसेज खुलेंगे, लोग ऑफिसेज ज्वाइन करेंगे, तो आप समझ सकते हैं कि कोल्ड एंड कफ एकदम से फायर अप होगा और ज़्यादा बढ़ेगा। अब उसके अलावा घरों में जो काम करने वाले लोग थे वो आना बंद हो गए हैं, तो दैट विल ऑल्सो, उससे भी मोल्ड बढ़ेगा अगर सफाई रेगुलरली नहीं होगी। और उसके अलावा जो कूड़ा उठाने वाले थे वो भी सर्विसेज बंद हो गई हैं, तो उसकी वजह से भी मोल्ड बढ़ेगा। कूड़ा 3-3, 4-4, 5-5 दिन पड़ा रहता है घरों में, आप बाहर जाके फेंक नहीं सकते। और कूड़ा उठाने वाले कभी 2 दिन में आ रहे हैं, कभी हफ्ते में आ रहे हैं, कभी 10 दिन बाद। अभी पिछले हफ्ते करीब 7-8 दिन के बाद कूड़ा उठाने वाला एक दिन आया था, क्योंकि उसको पैसे लेने थे, पैसे लेने के अगले दिन से फिर गायब है। तो एनीवे, ये एक पर्सपेक्टिव है कि ये जो लॉकडाउन है इसकी वजह से कोल्ड एंड कफ और कोरोना वायरस के केसेस कितने बढ़ सकते हैं। जैसे ही ऑफिसेज खुलेंगे, जैसे ही लॉकडाउन खुलेंगे, एकदम से शूटअप होंगे केसेस। एंड मे बी WHO विल गेट ए हैंडल टू से कि देखा लॉकडाउन जल्दी खोलने का नतीजा क्या हुआ, केसेस बढ़ गए, अगर नहीं खोलते थोड़े दिन और तो शायद फ़ायदा होता है। ऐसा कुछ भी नहीं है मेरी समझ में। सो ये नेचुरल चीज़ है, नेचुरल ढंग से ही इसको एड्रेस करना चाहिए। और अभी शुरू में रिपोर्ट आ रही थी कि जो लॉकडाउन हुआ है उसकी वजह से जो ओजोन लेयर है उसमें बहुत इम्प्रूवमेंट हुई। अभी कल से न्यूज़ आ रही है कि आर्कटिक के ऊपर जो ओजोन लेयर है उसमें बहुत मैसिव होल क्रिएट हो गया है, और वो उसका एक रीज़न बता रहे हैं कि जो ये लॉकडाउन हो गया जिसकी वजह से पॉल्यूशन और ये सब बहुत तेज़ी से गिरा, और उसकी वजह से एनवायरनमेंट जो कि पूरा एनवायरनमेंट का टेम्परेचर बढ़ रहा था, हीटिंग हो रही थी, वो अचानक से ये सब पॉल्यूशन वगैरह, फैक्ट्री वगैरह बंद होने से एकदम से फ्रीजिंग कोल्ड में चला गया, और उसकी वजह से ये ओजोन लेयर में बहुत बड़ा डैमेज हुआ है। तो अब हम कोरोना वायरस से बच पाए ना बच पाए, पर उसमें तो प्रॉब्लम है। और दूसरा जो अभी हंटा वायरस के बारे में चल रहा है, तो ऐसे तो पूरा काम धाम बंद करके पूरी लाइफ ऐसे ही बैठना पड़ेगा। तो अगर गवर्नमेंट ऐसे ही सपोर्ट कर सकती थी, ऐसे ही नोट प्रिंट कर सकती थी, और लोगों का खाना पीना और रहना सहना ऐसे ही कर सकती थी, तो ये एक गवर्नमेंट क्यों नहीं 5-7 दिन की छुट्टी दे के लोगों को टेंशन फ्री कर देती है, और कम से कम हफ्ते का खाना तो घर बैठ के खिला देना चाहिए था गवर्नमेंट को। एनीवे, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।